गाइस आमतौर पर कुत्ते की उम्र 10 से 13 साल तक होती है। लेकिन गाइस क्या आपको पता है कि अब तक सबसे ज़्यादा उम्र तक जीने वाले कुत्ता कौन था? गाइस अगर आपको नहीं पता तो चलिए मैं बताता हूँ। गाइस दुनिया में सबसे ज़्यादा उम्र तक जीने वाले कुत्ते का नाम मैजी है और इस कुत्ते का जन्म ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। ये कुत्ता 29 साल 5 महीने तक जीवित रहा था। गाइस आपको ये फैक्ट पता था या नहीं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और ऐसी फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।